मतलब प्रेफर्ड कस्टमर से स्टार्ट किया है, आगे टू सी भी करूँगी। तो मेरे ये प्रोडक्ट मैंने परचेज़ किया है। तो आगे सारे प्रोडक्ट में रिव्यू दूंगी आपको, उनके बेनिफिट्स के बारे में आपको बताऊंगी। तो आगे कुछ भी आपको डिटेल्स में जानना है मेरे बिज़नेस के बारे में, जैसे कि मैंने फॉरएवर लिविंग प्रोडक्ट्स स्टार्ट किया है TLF क्रीम के साथ, तो आगे अगर आपको कुछ भी जानना है और ये बिज़नेस कैसे स्टार्ट करना है जानना है, तो आप मेरे स्क्रीन के दिए हुए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। आगे डिटेल्स में आपको बताऊँगी।